भागो, जल गया सिजलर। हैप्पी बर्थडे टू मैं भरूं उन्हें तेरे संग भरूं वास्ते क्या कुछ नहीं किया चला रखा जाएगा तू डाल ना एक मिनट रुक जा भाई। निधि रुक, इसको पकड़ एकदम ध्यान से। तुमसे संध्या बहुत हल्का मत पकड़, हटाओ प्लीज बस बस। लवली। माचिस ही तो नहीं मिल रहा। मेरे को करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सब है इधर। सबसे अलग पहचान की कहानी मंजूर आदि जाति सबकी रवानी। बाकी चीज तुमको मिलेगा पैसा। शुक्रिया। अच्छा वाला फ्लेवर है, कौन सा है? इसमें डाल दो। थोड़ा इधर स्माइल कर देख के। संध्या ये छिटका मेरे ऊपर। अरे गाना ही बंद हो गया तो। एक साथ पूरा ऊपर डाल दिया ना। ये अपना एक हेलो हेलो येलो उसमें डालो। Cheers! आया सिजलर। लवली। अरे कुछ नहीं हैप्पी बर्थडे। यार तो काटने का मन नहीं कर रहा मुझे। खाती रहेगी अपना। खा ले मुंह खोल ले। अब खा। हाँ। हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे टू यू। हैप्पी बर्थडे। अरे आजा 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 बाद में। अरे पीछे आओ, वीडियो आ रहा है। वीडियो आ रहा है। वीडियो और थोड़ा खा ले, उसके बाद बनाना। अरे ये किस्मत में मेरी चैन से
सफीना तेरी सारी आवाज क्या है ये? वो ना बीच से सड़ के ऐसे अबे ऊपर से जलेगा, मस्त मजा आएगा देखना। ये ना ये पिनियाटा नहीं के मुंह फोड़ना है। हे भगवान, अबे स्पीकर उठाओ वहाँ से, भागो। का जरूरत नहीं, मैगी खाने को खाना, ये मैगी खा लो। ओढ़ लो जो भी सांसें मैं भरूं, उन्हें तेरे संग भरूं, चाहे जो एडजस्ट हो जाओ फिर ले लोगे। अबे अभी क्या होगा?